सो हे गाइस, गुड इवनिंग। और इवनिंग के बज रहे हैं अभी 8। तो तारीख वही, दिन वही, लेकिन व्लॉग जो है वो दूसरा। तो मैंने कंटिन्यू किया व्लॉग। तो अभी जैसे आपने मेरा व्लॉग ऑलरेडी देख चुके होंगे। तो चेरी कर रही थी बहुत फरमाइश की, मम्मा बना दो इडली, क्योंकि उसने इडली का बैटर जो है ना देख लिया था। मैं नहीं चाहती थी कि वो देखे। आज बहुत ज्यादा थकी हुई थी और ये वही पड़ी है। तो मैंने बनाया था। तो अगर आपने वो वाला मेरा व्लॉग में देखा हो तो प्लीज आप देख लीजिएगा। अगर नहीं देखा हो तो मतलब आज के पहले वाला व्लॉग, जो इस वाले व्लॉग से पहले वाला व्लॉग होगा, वो जरूर देखिएगा। तो बस अभी मैं बनाने जा रही हूँ इडली। तो बिल्कुल मेरा मन नहीं था और मैंने पता है कपड़े क्यों चेंज किए। तो अभी आपने देखा होगा, मतलब आपके लिए तो खैर अभी नहीं है, आप तो 2 व्लॉग्स में इसको देखोगे। हाँ, तो मैंने कपड़े चेंज किए इसलिए क्योंकि मुझे एडिट करने हैं दोनों के दोनों व्लॉग्स। मम्मा का फोन आ रहा है, 1 मिनट। तो दोनों के दोनों व्लॉग्स जो है ना मुझे एडिट करने थे। तो मुझे लगा कहीं मैं कंफ्यूज ना हो जाऊं कौन सा व्लॉग मैंने कब स्टार्ट किया था कब खत्म किया था। तो मैंने सोचा कि चलो मैं एक टी शर्ट जो है चेंज कर लूँ, और ये मेरे हस्बैंड की टी शर्ट है। बस, तो मुझे मांगे हुए कपड़े ज्यादा अच्छे लगते हैं अपने हस्बैंड के मतलब। तो चलिए फिर बनाते हैं। बिल्कुल मन नहीं था मेरा, लेकिन चेरी बहुत जिद करे, मामा प्लीज बना दो। तो मैंने सोचा कि चलो, खाना भी पड़ा है लेकिन अब वो तो कोई खाएगा नहीं। तो फिर बस अब मैं इडली बनाती हूँ और चलिए फिर करते हैं इडली की तैयारी। कुछ नहीं करना है मुझे। इडली के साथ सबसे अच्छी बात यह है कि चेरी और कुछ नहीं खाती है, इडली ही खाती है, अकेली इडली खाती है। अगर सांभर खाती तो फिर तो मैं पक्का ना बनाती। और इडली के साथ मैं कुछ भी नहीं बनाने वाली हूँ, इडली खाएंगे हम और फिर सो जाएंगे। मैं सोच रही हूँ मैं लाइव भी जाऊंगी। इडली के साथ वही सॉस वगैरह दे दूंगी मैं उसे, वो सॉस खा लेगी, मैं भी सॉस के साथ खा लूंगी इडली। मुझे तो वैसे खाली बहुत पसंद है। मैं जब भी कहीं रेस्टोरेंट में भी जाती हूँ तो मैं सिर्फ इडली खाती हूँ और उसके साथ खाती हूँ चटनी, अगर कोकोनट वाली जो चटनी होती है बस वही। तो चलिए फिर विदाउट वेस्टिंग टाइम मैं बनाती हूँ, ताकि मैं थोड़ा, अगर मैंने फटाफट बना दिया, अभी 8:05 हो रहे हैं, शायद 5 या 10 हो चुके होंगे। फटाफट मैंने बना लिया तो उसके बाद मैं आऊंगी लाइव। तो अगर मैंने इन दोनों को सुला दिया तो अभी 8 बज रहे हैं, 20 मिनट लगेगा इडली को बनाने में। तो हो जाएगा 8:30 या 8:40 तक हो जाएगा। खाते खाते 9 बज जाएंगे, सुलाते सुलाते इनको 9:30। तो लेट्स सी कि मैं आज लाइव जा पाती हूँ या नहीं। तो चलिए फिर मैं बनाती हूँ, बालों को करती हूँ टाई और फिर बस बनाती हूँ मैं इडली। चलिए शुरू करते हैं।
जो बचा हुआ बैटर है मेरे पास थोड़ा बचा हुआ है, मतलब 2 या 3 इसमें डोसा बन जाएंगे, तो मैं डोसा बनाने वाली हूँ क्योंकि अब मैं दोबारा तो इडली नहीं रखने वाली फॉर श्योर। वैसे मेरे पास 5 लीटर का एक और कुकर भी है और एक और दोबारा से मोल्ड भी है, ये जो इसका है इडली का, लेकिन मैं नहीं बनाऊंगी, मैं डोसा ही प्रेफर करूंगी बनाना। तो बस मैं बनाने जा रही हूँ डोसा, तो 2 या 3 डोसा ऐसे बन जाएंगे। और ये ऑफिस के लिए लंच, तो लंच या डिनर दोनों लेके गए हुए हैं, तो बस हमें ही खाना है, तो फिर मैंने सोचा चलो बना लेते हैं, तो बस बना रही हूँ डोसा भी। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? और बस रात को जैसे कि आपने देखा तो एग्जैक्ट मैंने जो चीज़ प्लान की थी वैसे ही हुई। 9:30 तक जो है 9:30 तक सुबह सुबह एक्चुअली बोलने की आदत नहीं है ना, तो टंग ट्विस्ट हो जाती है तो बस 9:30 तक जो है मैंने सॉफ्टी को सुला दिया था और मैं लाइव चली गई थी। जैसे मैंने सोचा था सेम वैसे ही हुआ। और अभी बज रहे हैं 6:30, तो ऑलमोस्ट सारा काम मेरा सब कुछ कंप्लीट है। तो मैंने सोचा 5 मिनट्स 10 मिनट्स जो है मैं आराम से थोड़ा बैठूं। आज मैं जिम जो है जाऊंगी 8 बजे, तो वैसे मैं 6:30 जाती हूँ, लेकिन अब मैं 8:30 जाऊँगी मतलब। तो बस यही सब चल रहा है। और खाना वाना मैं बना चुकी हूँ, तो मुझे लगा कि आज मैंने कटहल की सब्ज़ी बनाई, तो सब्ज़ी को चॉप करने का जो टाइमिंग है ना वो बच गया, तो मेरे 10 मिनट बच गए, 5-10 मिनट। तो इसलिए मैं आराम से बैठी हूँ बाहर पे। तो मैंने सोचा कि मौसम भी थोड़ा अच्छा हो रहा है और 6-6:30 के बीच में भी थोड़ा अच्छा सा मौसम हो जाता है, तो बालकनी में थोड़ा फ्रेशन अप होने के लिए आई थिंक सबसे बेस्ट जगह है। यहाँ पे थोड़ी शांति सी मिलती है और तो कुछ नहीं। और बस यही चल रहा है सब कुछ। आज चेरी को जाना है स्कूल, तो आज उसके समर वेकेशन, आज मतलब लास्ट डे है उसका, उसके बाद उसकी समर वेकेशन स्टार्ट हो जाएंगी। बस यही चल रहा है। और बस आज उसको जो है जैसे आपको पता है उसका बर्थडे 12 जून को आता है, लेकिन जैसे आपको पता है कि उसका बर्थडे आता है 12 जून को, लेकिन जो है ना उसको आज अपना बर्थडे मनाना है। किसी का घर का आई थिंक शंख बज रहा है सुबह सुबह, अच्छा लगता है, शंख की आवाज़ मुझे बहुत प्यारी लगती है। तो बस उसका बर्थडे आज सेलिब्रेट करेंगे स्कूल में, क्योंकि स्कूल तो आज से बंद हो जाएंगे। तो फिर उसको बहुत लगता है कि मम्मा सब बच्चे बर्थडे अपना सेलिब्रेट करते हैं, मेरा बर्थडे आप कब सेलिब्रेट करोगे? अब जून में आता है, उसको क्या समझाऊं? तो मैंने सोचा कि चलो उसको लास्ट फरवरी बोल रही हूँ, ये लास्ट वर्किंग डे जो होगा वेकेशन से पहले का, तो फिर उस टाइम पे मैं उसे टॉफ़ीज़ डिस्ट्रीब्यूट करवा दूँगी। तो बस वही सब चीज़ें हैं। और चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपको थोड़ी देर में। तो अभी हम आए हैं नीचे भाभी के यहाँ, जैसे कि आप लोग जानते हो कि जहाँ चेरी और सॉफ्टी खेलते हैं। तो बस अभी क्योंकि भाभी ने लिए हैं 2 पैरट्स और उनके बच्चों को पैरट्स बहुत पसंद है, और चेरी को जैसे ही पता चला तो उसने बोला मम्मा प्लीज़ नीचे चलो, देखो पैरट्स को देखो। तो फिर सॉफ्टी फर्स्ट टाइम देख रही है और सॉफ्टी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रही है, उसको ऐसा लग रहा है कि वाओ ये क्या है। तो उसके एक्सप्रेशन जो है ना वो मैं कैप्चर थोड़े थोड़े कर पाई, थोड़े थोड़े नहीं कर पाई। तो बस और खाना खिलाने की कोशिश कर रही है सॉफ्टी। तो उसके जो है ना ये तोते ने एक बार उसके हाथ को बाइट भी कर लिया, लेकिन उसे कुछ पता ही नहीं चला, हमने छुड़वाया। और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है ये। तो यहाँ का मौसम कुछ ऐसा हो रहा है। तो बस मेरा भाई भी आया और हम सब लोग यहाँ पर बालकनी में एंजॉय कर रहे हैं।
तो बस हम लोग आए थे थोड़ा बाहर, और बस चलिए फिर इस ब्लॉग को मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय।